राम राम गाइस, वेलकम बैक टू अदर ब्लॉग्स। आज हम लोग का सेकंड ब्लॉग है। बिल्कुल फुल मस्ती के साथ, बिल्कुल एंजॉयमेंट के साथ, पूरा जोश के साथ वीडियो शूट कर रहे हैं। पहले में थोड़ा हिचकिचाहट होती थी, बस अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। मुझे लगता है कि आगे से दो चार वीडियो और बनाने के बाद पूरी हिचकिचाहट ख़त्म हो जाएगी मेरी। छत पे आके वीडियो शूट कर रहे हैं। कल जो मेरा पेपर था, टाइम टेबल के हिसाब से हमें पता चला कि कल पेपर नहीं है, मतलब कि आज पेपर नहीं है, कल है। क्योंकि एक एक घंटे गैप था, तो कल संडे था, तो संडे गिना नहीं जाता उसमें। बिल्कुल मज़ा आएगा गाइस। थोड़ा जाके नहा लें, नहाने के बाद थोड़ा पढ़ाई वढ़ाई करना है, क्योंकि पेपर का भी टेंशन लेना पड़ता है। बहुत बहुत बर्डन है मेरे ऊपर। सोच रहे हैं धूप में जाए कि नहीं। कौन मर धूप है ये 12 बजे के बाद। सर लोग बोलते हैं कि 12 बजे के बाद का धूप जो होता है हार्मफुल होता है। वैसे अभी हो रहा है 9 साढ़े 9, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। ऊपर ही वीडियो शूट करके चल रहे हैं, नीचे नहा धोकर आगे दोस्तों के साथ मौज मस्ती करने। अभी एक दोस्त आया था, कहा भाई चल वीडियो शूट करना है। हमको रुक जा, नहा लें तब उसके बाद चला जाएगा काफ़ी भी। अपना ये आउटफिट बदल रहे हैं, ब्लैक थोड़ा रंग बिरंगे हो जाए। कहाँ गया यार, चल नहा ले पहले। वेलकम बैक गाइस। ये हमारे दो फ्रेंड आ चुके हैं। यही भाई बोले थे कि आओ वीडियो बनाने चलते हैं। हाय गाइस, रोम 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 रोम। सब भाइयों को रोम रोम। आए हम लोग थोड़ा अपने जंगल की तरफ, रुके आप लोग को दिखाते हैं गाइस। यही अपना जंगल। मस्त है बिल्कुल। ये सब चलते रहे हैं, खाली गानों में आओ तभी मैं। चलिए और भी देखते हैं आगे क्या होता है। अभी थोड़ा सा इधर ही रुकेंगे, रेस्ट लेंगे। राम राम भाइयों। आज के ब्लॉग में सुबह तो ठीक था, रात में तबीयत खराब हो गई पूछो उचक। माथा वाथा दर्द कर रहा है यार, बुखार उखार है बहुत। मन नहीं कर रहा है बिल्कुल कहीं जाने का। बस ऊपर आए हैं, हल्का सा बस ब्लॉग को ख़त्म करना है। ब्लॉग को ख़त्म करने के बाद जाएंगे, फिर से दवा लेंगे, मेडिसिन लेंगे, फिर उसके बाद सो जाएंगे। तबीयत ठीक रहता है तो कुछ करने का भी मन करता है। अब तबीयत ठीक ही नहीं है तो क्या कुछ करेगा मन करने। वैसे भी सब कुछ ओके चल रहा है सिवाय तबीयत के मेरे। कल पेपर है, पेपर में देखो क्या याद करते हैं। मेन समय पे तबीयत साथ नहीं दे रही। चले वैसे मेडिसिन लेके पेपर ऊपर देंगे। वैसे भी आप हाफ ईयरली है तो कोई इतना दिक्कत नहीं है। अभी सब हाई स्कूल का, मतलब कि हर स्कूल का पेपर चल रहा है। अपने अगल बगल का लोकेशन दिखाऊं? यार देखिए लोकेशन पूरा। हम लोग वहाँ जाते हैं वीडियो शूट करने। वहाँ नहीं, ये इधर, इसके पीछे थोड़ा है जगह। ये अपने अगल बगल की पूरी लोकेशन। कल हम लोग बहुत मस्ती किए थे। ऑन द कैमरा नहीं हो पाया, क्योंकि ऑन द कैमरा करते हैं ना तो थोड़ा दोस्त लोग ज़्यादा मजाक उजाक कर देते, तो शायद आप लोग को ना पसंद है, उसकी बात अलग है। लेकिन बहुत मस्ती किए थे। कल थोड़ा तबीयत ठीक भी थी, आज बिल्कुल तबीयत नहीं ठीक है। ये है पूरी। इधर है अपनी मेन सिटी। कहाँ गई कहाँ गई हाँ, जो हल्की हल्की टावर दिख रही है ये। यहाँ इसी टाइप हम लोग का स्कूल है, बिल्कुल मस्ती के साथ गुजरता है। कल स्कूल जाना है। 2 दिन के रेस्ट के बाद अपन फिर से स्कूल वापस लौटेंगे।
और स्कूल से लौटने के बाद भाई एक नंबर मज़ा। फिर 2 दिन सॉरी 1 दिन छुट्टी, 1.5 दिन। जिस दिन पेपर देखेंगे उसका हुआ आधा दिन, और 1 दिन ऐसे वेकेशन टाइप का। उसके बाद काम खत्म। ऐसे एक बात पूछे, आप लोग कौन साइड से हैं, कॉमर्स, आर्ट या साइंस? अब कौन साइड बहुत अच्छा पढ़ता है, बहुत इजी पढ़ता है? सबको अपने अपने हिसाब से सही पड़ता है, लेकिन हमको तो कॉमर्स से मस्त पड़ता है। कॉमर्स हमको अच्छा पड़ा, ले लिए। आप लोग कौन सा लिए? कमेंट में दबा के कमेंट करिए, लाइक, सब्सक्राइब। और आज का व्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। रोम रोम भाइयों, युवा उत्तर प्रदेश।